साउंड इफेक्ट। हाँ, साउंड इफेक्ट क्रिएटिवली जब तुम अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट यूज करोगे तो तुम्हारी वीडियो बोरिंग से प्रोफेशनल लगने वाली, नए ऑडियंस को आकर्षित करने के लिए। जब वीडियो बोरिंग, व्यूज बोरिंग, मोस्ट क्रिएटर यूज करके अपनी वीडियो को प्रोफेशनल बनाते हैं। मैंने इसी चीज पर मद्देनजर रखे हुए एक न्यू वीडियो क्रिएट किया जो रिसेंटली अभी आए हैं यूट्यूब पर, उनके लिए बहुत ज्यादा हेल्प कर सकती है और तुम्हें अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट कट करके लगाने में कोई दिक्कत ना हो। इसीलिए मैंने 2 से 3 सेकंड का गैप दिया है। वीडियो को तुम मिस मत करना, एंड तक देखना। फिर मिलेंगे वीडियो के एंड में। बट ऑलवेज रिमेंबर, साउंड इफेक्ट हो या फ्रेंडशिप, दोनों को एक लिमिट तक ही लगाना, वरना दोनों भी धोखा दे सके। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे दिया, फर्स्ट वाली, वहां से भी तुम ओनली साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके ड्रीम करके अपनी वीडियो में आसानी से ऐड कर सकते हो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो, अगर पुराने हैं तो वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।